Priya Bhatt. You're watching Expose India. Keep watching. उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में सुबह से हो रही तेज बारिश के चलते इंदिरापुरम इलाके के वसुंधरा में अचानक सड़क धंस गई। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से सड़क का एक हिस्सा धंस गया है, जिससे आवाजाही प्रभावित हो गई है। आसपास के मकानों को खाली करवाया गया है। हादसे में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। सोसाइटी के सामने एक गड्ढा है और गड्ढे में पानी भरने की वजह से वो सामने सोसाइटी के सामने की रोड गिर गई है और बिल्डिंग के सोसाइटी के 2 ब्लॉक पे पूरी तरह से खतरा उत्पन्न है। लोग वो मकान खाली कर चुके हैं। दहशत है मन में। यहाँ ऑलमोस्ट पूरी सोसाइटी आपके सामने बाहर खड़ी है। आवास विकास इसके लिए बहुत बड़ा जिम्मेदार है। इतने सालों से चल रहा है, ये तो बता रहे हैं गड्ढा। ये तो कई सालों से कभी ये स्कूल के लिए बिल्डिंग मिली थी, कभी दूसरे काम के लिए, कभी तीसरे काम के लिए। बार बार क्यों आप चेंज करते